सबसे पहले इस गाड़ी के इंजन की हालत देखें जी अंदर से। 70,000 किलोमीटर चली है और अंदर से गाड़ी का इंजन शीशा, और इस गाड़ी के अंदर 5W30 पहले यूज हो रहा था, लेकिन मैंने कहा कि आप इसके अंदर जो है ना वो 020 जो है ना वो यूज करें लिक्विड मोलिका मोलिजेंस में। सबसे बड़ा फायदा वही है कि ये 10 से 12,000 किलोमीटर चलता है। आम ऑयल जो है वो 3,000, 2,500, 4,000, और ये सिर्फ नए इंजनों के लिए आप इस्तेमाल करें, पुराने इंजनों में ये आप इस्तेमाल ना करें। लिक्विड मोलिका 5W ये 020 है, ये 530 हो 020 हो, इन दोनों की लिमिट एक ही है कि आप 10 से 12,000 किलोमीटर किसी वजह से आप ऑयल चेंज नहीं कर पाए तो आप ये 12-13,000 किलोमीटर इजीली जो है वो आप ड्राइव कर सकते हैं। आम ऑयल जो वो 3,000 चलेंगे, लेकिन ये ऑयल अच्छा ऑयल होने के साथ साथ जर्मनी का ये ब्रांड है, और इसको ओरिजिनल और जो फेक ऑयल है उसको चेक करने का तरीकाकार भी मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया, आपने वो चेक करना है। आपने जब भी इंजन ऑयल खरीदना है, ऑथेंटिक बंदा जो कि ऑथराइज्ड डीलर हो उससे आप खरीद सकते हैं, क्योंकि ऑथराइज्ड डीलर कभी भी ऐसा फ्रॉड नहीं करना चाहेगा, क्योंकि उसका एक नाम होता है, एक पहचान होती है, और आम बंदे की ना नाम और ना पहचान। ये गाड़ी जफरवाल से आई है हमारे पास, और इस गाड़ी का भी हमने ट्रांसमिशन ऑयल भी और इंजन ऑयल भी और कूलेंट भी ये चेंज किया। ये कूलेंट इसके अंदर हमने एमजेड का डाला है, ट्रांसमिशन ऑयल जो है वो हमने टोयोटा का डाला है, ये नीचे पड़ा हुआ है। अल शरीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार गुजरांवाला रोड, जनाब।